हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। देखिए आज एक चेम्बर था, उसको मैं रिपेयरिंग कर रहा हूँ। काफ़ी छेदा हो गया था, इसीलिए इसको न्यू लगा रहे हैं। वाइड पाइप एंगल वेल्डिंग चाहिए कर रहे हैं नहीं इसमें। है। वाइड एंगल नहीं होनी इसे चाहिए। कैपिलरी और क्वार्टर पाइप लगा रहे हैं इसमें। और इसको लगाने के बाद अभी लगाएंगे फ्रिज में। फ्रिज में लगाने के बाद गैस में भरेंगे, इसको चेक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ हम लगा भी लिए, पाइप बाहर से निकाले हुए हैं, फिल्टर भी लगा दिए हैं। अब इसको मैं वैक्यूम में लगाया हूँ थोड़ा देर के लिए। उसके बाद मैं गैस भरूँगा उसमें।